आखिर ये परिंदे इस कब्र का चक्कर क्यों लगा रहे हैं? क्या ये काला जादू कर रहे हैं या इनका कोई रिश्तेदार यहाँ दफन है? हकीकत जानकर आपके होश उड़ जाएंगे। दरअसल इन्हें टर्की बर्ड कहा जाता है। टर्की बर्ड्स फितरत से बेहद जिज्ञासु और होशियार होते हैं। जब इन्हें कोई अजीब या अनजानी चीज दिखाई देती है तो ये फौरन हमला नहीं करते, बल्कि पहले उसका अच्छे से जायजा लेते हैं। और यही वजह है कि ये किसी चीज के चारों ओर चक्कर लगाने लगते हैं, ये देखने के लिए कि वह खतरनाक तो नहीं है। जैसा कि वीडियो में देखा जा सकता है, ये टर्की एक मरी हुई बिल्ली के बॉडी के चारों ओर चक्कर लगा रहे हैं। टर्की बर्ड्स हमेशा झुंड में रहते हैं और अगर एक टर्की किसी चीज के चारों ओर चक्कर लगाना शुरू करता है तो बाकी का झुंड भी उसे फॉलो करता है। इस तरह ये कब्र के आसपास चक्कर लगा रहे हैं क्योंकि शायद उन्होंने वहां कुछ